देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। संपत्ति चकई भरत चक, मुनि आयस खेलवार। तेनि से आश्रम पिंजरा, राखे भाभिनुसार। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। संपत्ति भोग विलास की सामग्री चकवी है, भरत जी चकवा हैं और मुनि की आज्ञा खेल है। जिसने उस रात को आश्रम रूपी पिंजड़ों में दोनों को बंद कर रखा है। और ऐसे ही सवेरा हो गया, जैसे कि बहेलिए के द्वारा एक पिंजड़े में रखे जाने पर भी चकवी चकवे का रात को संयोग नहीं होता, वैसे ही भरत जी की आज्ञा से रात भर भोग विलास सामग्रियों के साथ रहने पर भी भरत जी ने मन से भी उसका स्पर्श तक नहीं किया। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मास पारायण 19वां विश्राम। कीन निमज्जन तीरथ राजा, नाई मुनि सुर सहित समाजा। ऋषि आयसु असीस सिर राखी, करि दंडवत विनय बहुभाषी। प्रातःकाल भरत जी ने तीर्थराज में स्नान किया और समाज सहित मुनि को सिर नवाकर और ऋषि की आज्ञा तथा आशीर्वाद को सिर चढ़ाकर दंडवत करके बहुत विनती की। पथ गति कुशल साथ सब लीने, चले चित्रकूट चितु दीने। राम सखा कर दीने लागू, चलत देह धरि जनु अनुरागू। तदंतर रास्ते की पहचान रखने वाले लोगों को कुशल पथ प्रदर्शकों के साथ सब लोगों को लिए हुए भरत जी चित्रकूट में चित्त लगाए चले। भरत जी राम सखा गुह के साथ हाथ में हाथ दिए हुए ऐसे जा रहे हैं मानो साक्षात प्रेम ही शरीर धारण किए हुए हो। नहीं पद त्राण शीस नहीं छाया, पेमु नेम व्रत धर्म अमाया। लखन राम सिय पंथ कहानी, पूछत सखई कहत मृदुबानी। ना तो उनके पैरों में जूते हैं और ना सिर पर छाया है। उनका प्रेम नियम व्रत और धर्म निष्कंटक निष्पट सच्चा है। वे सखा निषाद राज से लक्ष्मण जी, श्री रामचंद्र जी और सीता जी के रास्ते की बात पूछते हैं और वह कोमल वाणी से कहता है। राम बास थल बिटप बिलोके, उर अनुराग रहत नहीं रोके। देखी दशासुर बर सिंह फूला, भय मृदुमय मगु मंगल मूला। श्री रामचंद्र जी के ठहरने की जगहों और वृक्षों को देखकर उनके हृदय में प्रेम रोके नहीं रुकता। भरत जी की यह दशा देखकर देवता फूल बरसाने लगे, पृथ्वी कोमल हो गई और मार्ग मंगल का मूल बन गया। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। किए जाहि छाया जलद, सुखद बहै बरबात। तस मगु भयउ न राम कह, जस भा भरत ही जात। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। बादल छाया किए जा रहे हैं, सुख देने वाली सुंदर हवा बह रही है। भरत जी के जाते समय मार्ग जैसा सुखदायक हुआ वैसा श्री रामचंद्र जी को भी नहीं हुआ था। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जड़ चेतन मग जीव गनेरे, जे चितए प्रभु जिन प्रभु हेरे। ते सब भय परम पद जोगु, भरत दरस मेटा भव रोगु। रास्ते में असंख्य जड़ चेतन जीव थे। उनमें से जिनको प्रभु श्री रामचंद्र जी ने देखा अथवा जिन्होंने प्रभु श्री रामचंद्र जी को देखा, वे सब उसी समय परम पद के अधिकारी हो गए। परंतु अब भरत जी के दर्शन हो तो उनका भव जन्म मरण रूपी रोग मिटा ही दिया। श्री राम दर्शन से तो वे परम पद के अधिकारी ही हुए थे, परंतु भरत दर्शन से उन्हें वह परम पद प्राप्त हो गया।
यह बड़ी बात भरत कई नाही, सुमिरत जिनहि राम मन माही। बारक राम कहत जग जेऊ, होत तरन तारन नर तेऊ। भरत जी के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, जिन्हें श्री रामचंद्र स्वयं अपने मन में स्मरण करते रहते हैं। जगत में जो भी मनुष्य एक बार राम कह लेते हैं, वे भी तरने तारने वाले हो जाते हैं। भरतु राम प्रिय पुनि लघु भ्राता, कस न होई मगु मंगल दाता। सिद्ध साधु मुनि बर अस कहीं, भरत ही निरखी हरसु ही अलहीं। फिर भरत जी तो श्री रामचंद्र जी के प्यारे तथा उनके छोटे भाई ठहरे, तब भला उनके लिए मार्ग मंगल सुखदायक कैसे न हो। सिद्ध साधु और श्रेष्ठ मुनि ऐसा कह रहे हैं और भरत को हर्ष लाभ करते हैं। देखि प्रभाव सुरेश ही सोचू, जगु भल भल ही पोच कहु पोचू। गुण सन कहूँ कर प्रभु सोई, राम भरत ही भेंट न होई। भरत जी के इस प्रेम के प्रभाव को देखकर देवराज इंद्र को सोच हो गया कि कहीं इनके प्रेम व श्री राम जी लौट ना जाएं और हमारा बना बनाया काम बिगड़ जाए। संसार भले के लिए भला और बुरे के लिए बुरा है। मनुष्य जैसा आप होता है, जगत वैसा ही दिखता है। उसने गुरु बृहस्पति से कहा, हे प्रभु वही उपाय कीजिए जिससे श्री रामचंद्र जी और भरत जी की भेंट ही ना हो। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। राम संकोचि प्रेम बस, भरत सपेम पयोधि। बनी बात बेगरत चहती, करिय जतन छलु सोधि। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। श्री रामचंद्र जी संकोची और प्रेम के वश हैं और भरत जी प्रेम के समुद्र है। बनी बनाई बात बिगड़ना चाहती है, इसलिए कुछ छल ढूंढकर इसका उपाय कीजिए। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। बचन सुनत सुर गुर मुस्काने, सहन नयन बिन लोचन जाने। मायापति सेवक सन माया, करई त उलट परई सुर राया। इंद्र के वचन सुनते ही देवगुरु बृहस्पति जी मुस्कुराए। उन्होंने 1000 नेत्रों वाले इंद्र को ज्ञान रूपी नेत्रों से रहित मूर्ख समझा और कहा, हे देवराज माया के स्वामी, श्री रामचंद्र जी के सेवक के साथ कोई माया करता है तो वह उलटकर अपने ही ऊपर आ पड़ती है। तब किछु कीन राम रुख जानी, अब कुचाल कर होई हानि। सुन सुरेश रघुनाथ सुभाऊ, निज अपराध श्री साहिन काहू। उस समय पिछली बार तो श्री रामचंद्र जी का रुख जानकर कुछ किया था, परंतु इस समय कुचाल करने से हानि ही होगी। हे देवराज, श्री रघुनाथ जी का स्वभाव सुनो। वे अपने प्रति किए हुए अपराध से कभी रुष्ट नहीं होते। जो अपराध भगत कर करहीं, राम रोष पावक सो जरहीं। लोकहु वेद विदित इतिहासा, यह महिमा जानहि दुर्वासा। पर जो कोई उनके भक्त का अपराध करता है, वह श्री राम की क्रोधाग्नि में जल जाता है। लोक और वेद में इतिहास कथा प्रसिद्ध है। इस महिमा को दुर्वासा जी जानते हैं। भरत सरिस को राम सनेही, जगु जप राम राम जप जेही। सारा भरत श्री राम जी को जपता है। वे श्री राम जिनको जपते हैं, उन भरत जी के समान श्री रामचंद्र जी का प्रेमी कौन होगा। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। मनौ नयानिय अमरपति, रघुबर भगत यकाज। अजहु लोक परलोक दुख, दिन दिन शोक समाजु। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। हे देवराय रघुकुल श्रेष्ठ श्री रामचंद्र जी के भक्त का काम
बिगाड़ने की बात मन में ही न लाइए। ऐसा करने से लोक में अपयश और परलोक में दुख होगा और शोक का सामान दिनों दिन बढ़ता ही चला जाएगा। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सुन सुरेश उपदेशु हमारा, राम ही सेवक परम प्यारा। मानत सुख सेवक सेवकाई, सेवक बैर बैर अधिकाई। हे देवराज, हमारा उपदेश सुनो। श्री राम जी को अपना परम सेवक परम प्रिय है। वे अपने सेवक की सेवा में सुख मानते हैं और सेवक के साथ वैर करने से बड़ा भारी वैर मानते हैं। यद्यपि सम नहीं रागन रोसु, गहन पाप पुनुगन दोसु। कर्म प्रधान विश्व करि राखा, जो जस करइ सो तस फल चाखा। यद्यपि वे सम हैं, उनमें न राग है न रोष है और न ही वे किसी पाप पुण्य और गुण दोष ही ग्रहण करते हैं। उन्होंने विश्व में कर्म को ही प्रधान रखकर रखा है। जो जैसा करता है वह वैसा ही फल भोगता है। तदपि करहि सम विषम बिहारा, भगत भगत हृदय अनुसारा। यगुण यलेप यमान एक रस, राम सगुण भय भगत प्रेम बस। तथापि भक्त और अभक्त के हृदय के अनुसार सम और विषम व्यवहार करते हैं। भक्त को प्रेम में गले लगा लेते हैं और भक्त को मार कर तार देते हैं। गुण रहित, निर्लेप, मान रहित और सदा एक रस भगवान श्री राम भक्त के प्रेमवश ही सगुण हुए हैं। राम सदा सेवक रुचि राखी, वेद पुराण साधु सुर साखी। यस जिय जानि तजहु कुटिलाई, करहु भरत पद प्रीति सुहाई। श्री राम जी सदा अपने सेवकों भक्तों की रुचि रखते आए हैं। वेद पुराण साधु और देवता इसके साक्षी हैं। ऐसा हृदय में जानकर कुटिलता छोड़ दो और भरत जी के चरणों में सुंदर प्रीति करो। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। राम भगत परहित निरत, पर दुख दुखी दयाल। भगत शिरोमणि भरत ते, जन डर पहुँ सुरपाल। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। हे देवराज इंद्र, श्री रामचंद्र जी के भक्त सदा दूसरों के लिए हित में लगे रहते हैं। वे दूसरों के दुख से दुखी और दयालु होते हैं। फिर भरत जी तो भक्तों के शिरोमणि हैं, उनसे बिल्कुल न डरो। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सत्य संध प्रभु सुरहितकारी, भरत राम आयस अनुसारी। स्वार्थ विबस विकल तुम होहूँ, भरत दोष नहीं राउर मोहूँ। प्रभु श्री रामचंद्र जी सत्य प्रतिज्ञ और देवताओं का हित करने वाले हैं और भरत जी श्री रामचंद्र की आज्ञा के अनुसार चलने वाले हैं। तुम व्यर्थ ही स्वार्थ के विशेष वश होकर व्याकुल हो रहे हो। इसमें भरत जी का कोई दोष नहीं, तुम्हारा ही मोह है। सुनि सुर बर सुर गुर बर बानी, भा प्रमोद मन मिटी गलानी। बरसि प्रसून हरसि सुर राऊ, लगे सराहन भरत सुभाऊ। देवगुरु बृहस्पति की श्रेष्ठ वाणी सुनकर इंद्र के मन में बड़ा आनंद हुआ। उनकी चिंता मिट गई। तब हर्षित होकर देवराज फूल बरसाकर भरत जी के स्वभाव की सराहना करने लगे। यही विधि भरत चले मग जाहि, दशा देख मुनि सिद्ध सिहाहि। जब ही राम कहले ही उसासा, उमगत प्रेम मनहु चहु पासा। इस प्रकार भरत जी मार्ग में चले जा रहे हैं। उनकी प्रेममयी दशा देखकर मुनि और सिद्ध लोग भी सिहाते हैं। भरत जी जब ही राम कहकर लंबी सांस लेते हैं तभी मानो चारों ओर प्रेम उमड़ पड़ता है।
द्रवहि बचन सुनि कुलिस पसाना, पुरजन पे मुन जाई बखाना। बीच बास कर जमुनहि आए, निरख नीर लोचन जल छाए। उनके प्रेम और दीनता से पूर्ण वचनों को सुनकर वज्र और पत्थर भी पिघल जाते हैं। अयोध्या वासियों का प्रेम कहते नहीं बनता। बीच में निवास मुकाम करके भरत जी यमुना जी के तट पर आए। यमुना जी का जल देखकर उनके नेत्रों में जल भर आया। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। रघुबर बरन बिलो की बर, बारि समेत समाज होत मगन। बारिधि विरह चढ़े विवेक जहाज। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। श्री रघुनाथ जी के श्याम रंग का सुंदर जल देखकर सारे समाज सहित भरत जी प्रेम विह्वल होकर श्री राम जी के विरह रूपी समुद्र में डूबते डूबते विवेक रूपी जहाज पर चढ़ गए। अर्थात यमुना जी का श्याम वर्ण जल देखकर सब लोग श्याम वर्ण भगवान के प्रेम में विह्वल हो गए और उन्हें न पाकर विरह व्यथा से पीड़ित हो गए। तब भरत जी को यह ध्यान आया कि जल्दी चलकर उनके साक्षात दर्शन करेंगे। इस विवेक से वे फिर उत्साहित हो गए। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जय श्री राम।